भागलपुर जिला में तेज बारिश और तूफान के कारण काफी क्षति हुई। भागलपुर कचहरी चौक एवं मनाली चौक के आसपास कई पेड़ सड़क पर ही गिर गए। कई जगहों पर बिजली का खंभा गिर गया तो कई जगहों पर ट्रांसफार्मर ही गिर गया। तूफान में सबसे बड़ी घटना तिलका मांझी चौक पर हुई, जहां एक बड़ा पेड़ स्कॉर्पियो पर ही गिर गया। बाल बाल बचे स्कॉर्पियो सवार लोग। सड़क पर ही पेड़ गिर जाने के कारण आवाजाही कुछ देर के लिए पूरी तरह बाधित हो गई। भागलपुर की सबसे दुखद बात यह है कि जब भी आंधी या कोई तूफान आता है या हल्की बारिश होती है तो भागलपुर जिले का बिजली पूरी तरह से गुल हो जाता है। भागलपुर की जनता पूरी तरह से परेशान हो जाती है। भागलपुर जिला चीफ ब्यूरो मोहम्मद कामरान आलम की रिपोर्ट।